सो वेलकम गाइज, वेलकम बैक टू 1 मिलियन गैजेट्स। तो गाइज आप सभी के लिए और एक बजट रेंज में ईयरफोन आप सभी ने रिक्वेस्ट किया था कि इस ईयरफोन का रिव्यू किया जाए। एंड ये बहुत इंटरेस्टिंग ईयरफोन है फ्रॉम हरमैन फैमिली, फ्रॉम JBL इन्फिनिटी जिप 100। एंड इतना कम प्राइस में अगर JBL का साउंड सिग्नेचर मिल जाए तो भाई मज़ा ही आ जाएगा। वही हम देख लेंगे इस वीडियो में कितना कैपेबल है ये ईयरफोन। एंड गाइज इसके बाद एक बहुत ही बड़ा कंपैरिजन आने वाला है बिलो 500 ईयरफोन्स। बहुत सारे कंपनी का ईयरफोन रहेगा। स्टे ट्यून फॉर दैट वीडियो। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को ऑल पे दबाना। सो गाइज वीडियो को शुरू किया जाए। तो गाइज बहुत से लोगों का डाउट रहता है, तो ये चीज़ मैं हर एक ऑडियो प्रोडक्ट रिव्यू वीडियो में मेंशन करूंगा। मैं जो डिवाइस यूज़ कर रहा हूँ ऑडियो टेस्टिंग के लिए वो है Asus 6Z। इसमें हाई रेज ऑडियो DTS साउंड टेक्नोलॉजी का सपोर्ट है। एंड ये DTS साउंड टेक्नोलॉजी तार वाला ईयरफोन, इवन जो ब्लूटूथ ईयरफोन्स है, जो वायरलेस ईयरफोन्स है, उन पे भी सपोर्टेड है। तो इस चैनल में आपको जितना भी ऑडियो प्रोडक्ट का रिव्यू मिलेगा कोई भी क्वालिटी कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। ऑडियो का जो फुल पोटेंशियल है उसी का रिव्यू आपको मिलेगा। एंड मेक श्योर गाइज आपका जो स्मार्टफोन है वो भी ऑडियो क्वालिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। ओके गाइज, अब हम इसकी ऑडियो क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं। JBL का प्रोडक्ट है, बहुत इंटरेस्टिंग है। JBL का जैसा साउंड क्वालिटी तो मिलना चाहिए, बट हर एक चीज़ JBL जैसा इसमें नहीं है। बेस क्वालिटी मेरे को सही लगा है। बूस्टेड बेस इसमें आपको नहीं मिलेगा। अगर आप बेस गाय हो, बहुत ही ज़्यादा पंची हेवी बेस चाहते हो तो ये आपको उतना सेटिस्फाई नहीं करेगा। बट मैं उतना ज़्यादा हेवी पंची बेस पसंद नहीं करता। मेरे को बैलेंस्ड बेस पसंद है, बट क्वालिटी रहना चाहिए, क्वालिटी पंच रहना चाहिए। एंड इसमें वो है। नाउ मिड टोन्स वोकल की बात किया जाए, यहाँ पर मुझे JBL का जो वोकल सिग्नेचर है वो थोड़ा सा मिसिंग लगा है। यहाँ पर मैंने JBL 100SI, 150, 200SI इन सब ईयरफोन को यूज़ किया है। वहाँ पर एक्सेलेंट वोकल क्वालिटी है, बहुत ही प्रोनाउंस्ड वोकल है। यहाँ पर क्लैरिटी है, वोकल में क्लैरिटी है, बट अगर प्रोनाउंस्ड होता थोड़ा सा दब गया है बेस के अंदर। और ओवरऑल जो बैकग्राउंड म्यूजिक रहता है, जो भी इंस्ट्रूमेंटल साउंड रहता है, उसके अंदर थोड़ा सा दब जाता है। थोड़ा सा और प्रोनाउंस्ड होता तो बेहतर होता। बाय द वे इसका जो ट्रेबल है भाई, ट्रेबल JBL का एक्सेलेंट है। एंड वो वाला ट्रेबल यहाँ पर आपको मिल जाएगा। हाई सेगमेंट, ट्रेबल सेगमेंट इसमें एक्सेलेंट है। बैकग्राउंड म्यूजिक एंड इंस्ट्रूमेंटल साउंड में भाई क्वालिटी है। एक चीज़ में और भी थोड़ा इंप्रूव हो सकता था, जो इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन है वो और भी थोड़ा इंप्रूव हो सकता था। JBL का जो थोड़ा सा एक्सपेंसिव ईयरफोन्स, आई मीन जो 200SI, 150SI में बेटर इंस्ट्रूमेंटल सेपरेशन है। बट फॉर द प्राइसिंग, फॉर 500 रुपीज़, इसमें जो ओवरऑल ऑडियो क्वालिटी है भाई एक्सेलेंट है। मेरे को कोई उतना ज़्यादा कंप्लेंट्स नहीं है। एंड इसका प्राइसिंग थोड़ा बहुत फ्लैक्चुएट करता रहता है। मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन पे लिंक डाल दिया है। करंट प्राइसिंग चेक करना है, आप चेक कर सकते हो। इवन चाहो तो परचेज भी कर सकते हो। एंड गाइज अगर आप इसकी ऑडियो क्वालिटी को लेकर थोड़ा बहुत कंफ्यूज्ड हो, यहाँ पर ओवरऑल ऑडियो रेटिंग है, इसको चेक कर लो। आई होप आपका जितना भी डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। वायर ईयरफोन में तो माइक क्वालिटी अच्छा होता है भाई, ब्लूटूथ ईयरफोन से तो डेफिनेटली अच्छा होता है। एंड इसका माइक्रोफोन क्वालिटी कैसा है आपके लिए सैंपल लाया हूँ मैं, आप लोग सुनो एंड खुद से डिसाइड करो। तो गाइस अब हम कर लेते हैं माइक टेस्टिंग, बट पहले मैं इसे कान पे पहन लेता हूँ। ओके गाइस, अब हम कर लेते हैं माइक टेस्टिंग ऑफ JBL इन्फिनिटी जिप 100। इधर आप देख सकते हो कॉल रिकॉर्डिंग चल रहा है। ऊपर फैन एकदम 5 स्पीड पे चल रहा है, खिड़की बिड़की सब कुछ खुला है। आई होप जो फैन का आवाज है और जो एम्बियंट नॉइज है उसको आप एक्सपीरियंस कर पा रहे हो। अगर आप एक्सपीरियंस नहीं कर पा रहे हो भाई, इसका माइक्रोफोन क्वालिटी सही है, मतलब जो नॉइज कैंसलेशन है वो सही तरीके से काम कर रहा है। एंड प्रूफ आपके सामने ही है, आप खुद से डिसाइड करो इसका माइक्रोफोन क्वालिटी कैसा है। अब इसकी बिल्ड क्वालिटी तो भाई ड्रीम है, मतलब हम सभी का जो ड्रीम है, मतलब ईयरफोन में टैंगल फ्री फ्लैट केबल मिले। एंड इसमें फ्लैट केबल है भाई, टैंगल होने की कोई चांसेस नहीं है। पूरा वायर एकदम, जो 2 इंडिविजुअल वायर है, जो सिंगल वायर है, सब वायर यहाँ पर एकदम फ्लैट केबल है। केबल का क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, रबराइज मटेरियल है। फिटिंग्स भाई इसमें एक्सेलेंट है। आई विल से इट इज़ द बेस्ट फिटिंग्स वाला ईयरफोन। एंड इसका जो फिटिंग्स है भाई, थोड़ा सा एंगुलर शेप मिल जाता है फॉर लेफ्ट एंड राइट ईयर। आप लेफ्ट ईयरबड और राइट ईयरबड ऑल्टरनेट करके यूज़ नहीं कर पाओगे। एंड जो ईयर कप है वो प्लास्टिक बिल्ड है, ईयर कप के ऊपर इन्फिनिटी लोगो है।
इसमें भाई एक मल्टी फंक्शनल बटन है एंड इस मल्टी फंक्शनल बटन पे सिंगल क्लिक करके आप म्यूजिक पॉज एंड प्ले, कॉल कट एंड रिसीव कर सकते हो। डबल क्लिक एंड ट्रिपल क्लिक से आप ट्रैक चेंज कर सकते हो एंड लॉन्ग प्रेस असिस्टेंट एक्टिव। तो गाइज अब फाइनल कंक्लूजन, फाइनल वर्डिक्ट, क्या ये ईयरफोन आपको फॉर 500 लेना चाहिए? मेरे को तो भाई बहुत ही सही लगा है, बिलो 500। आप चाहो तो ले सकते हो, बाकी आपका मर्जी, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन। एंड गाइज इसके बाद आने वाला है एक बहुत ही बड़ा कंपैरिजन वाला वीडियो, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। अगर आप इस चैनल पे नए हो ऑब्वियसली सब्सक्राइब कर लो एंड नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे दबाना मत भूलना, क्योंकि जितना वीडियोस मैं अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। सो एनीवे गाइज इस वीडियो को हम यहाँ पर खत्म करते हैं। आपसे मुलाकात होगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।